सो हेलो एंड वेलकम बैक गाइस माय यूट्यूब चैनल। और गाइस एक शॉर्ट वीडियो होने वाली है अपनी पल्सर 220 की चेन के ऊपर गाइस, क्योंकि इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है गाइस। जब भी बाइक चलती है फर्स्ट या सेकंड गियर में तो इसमें से खट खट की आवाज़ आती है गाइस। बाकी जब स्पीड पे चलती है तो नहीं आती है। बट गाइस इसके चेन लॉक जो है ख़राब हो जाता है कुछ टाइम में। ये ओरिंग वाला चेन लॉक रहता है गाइस, इसलिए तो इसमें हम दूसरा चेन लॉक इंस्टॉल कर रहे हैं गाइस। ये शोरूम पे ईजिली आपको अवेलेबल हो जाएगा। 20 रुपीज़ का है गाइस ये। तो अगर आपकी बाइक में भी ये नॉइज़ आ रही है तो आप चाहो तो इसे ईजिली घर पे इंस्टॉल कर सकते हो गाइस, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। देख सकते हो मैंने किस टाइप से इसे इंस्टॉल किया है गाइस, तो ऐसे ही आप भी कर सकते हो। 4 ओरिंग्स आती हैं गाइस इसी लॉक सेट के साथ, जो ओरिंग्स पहले भी लगी रहती है। तो मैंने इसे देख सकते हो लगा दिया, जैसे निकाला था वैसे फिर से इंस्टॉल कर दिया। वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइस लाइक करें, इस वीडियो को सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। मिलते हैं अपनी किसी ने